ମାନୁଛି, ଲାଇଫରେ ଭଲ ପାଇବା ନିହାତି ଦରକାର, କିନ୍ତୁ କେବେ ବି ନିଜ ଇଜ୍ଜତଠୁ ଅଧିକ ନୁହଁ। ନମସ୍କାର, ୱେଲକମ୍ ଟୁ ମାଇ ଚ୍ୟାନେଲ ଆୟୁଷ୍ମତି କିଚେନ। ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଗ୍ରାଣ୍ଡ ୱେଲକମ୍ କରୁଛି ମୋ କିଚେନକୁ, ଆମ ଭିଲେଜର ରେସିପିକୁ। ତେବେ ଚାଲନ୍ତୁ, ଆଜିର ରେସିପିରେ ଚଟପଟା କ'ଣ ରହିଛି ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ନିଶ୍ଚୟ କହିବି, ଆଉ କ'ଣ କ'ଣ କେମିତି ପ୍ରୋସେସ୍ ରହିଛି ସେସବୁ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିନେବା। ଓକେ, ଆଉ ମଝିରେ ମଝିରେ ମୁଁ ଅଲସୋ ଆସିବି ଆପଣଙ୍କୁ ଏଣ୍ଟରଟେନମେଣ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ। ତ ଯେମିତି ଆପଣ ପୂର୍ବରୁ ସବୁ ସାରା ଭିଡ଼ିଓକୁ ଯେମିତି ଆପଣଙ୍କର ବ୍ଲେସିଙ୍ଗ ଭଲ ପାଇବା ଲଭ୍ ସବୁ ଦେଉଥିଲେ, ଏଇଥିରେ ବି ସେମିତି ଦେବା ପାଇଁ ନିଶ୍ଚୟ ଭୁଲିବେନି। ଓକେ, ତ ଯିବା ଏବେ ଦେଖିବା ନିଶ୍ଚୟ କ'ଣ କ'ଣ ରେସିପି ରହିଛି ଆଣ୍ଡ କେମିତି କେଉଁ ଉପାୟରେ କରିଛି। ହଁ, ମୁଁ ଭିଲେଜକୁ ଆସିଯାଇଛି, ବାକି ଆଜି ଡିଫରେନ୍ସ ବିଟୁଇନ୍ କ'ଣ ରହିଛି ଯିଏ ମୋତେ ସବୁବେଳେ ଦେଖୁଥିବେ ସିଏ ମୋତେ କହିପାରିବେ କି ମୋ ଭିତରେ ଆଜି ଡିଫରେନ୍ସ କ'ଣ ଦେଖାହେଉଛି। ଓକେ, କମେଣ୍ଟ ମି, ଯିବା ଏବେ ରୋଷେଇ ପାଖକୁ। ପିଠା ଆମେ ଯେହେତୁ କରିବାର ଆଇଡ଼ିଆ ଆମେ ନେଇ ଆସେ, ତ ତାଳ ପିଠା କରିବା ପାଇଁ ଆମକୁ ପ୍ରଥମେ କ'ଣ ଦରକାର, ତାଳ ହିଁ ଦରକାର। ତ ଏଇଟା ଆମେ ତାଳ ନେଇ ଆସିଛୁ, ଯେଉଁଟାକି ତାଳ ଏମିତି ଥିଲା, ତ ଆପଣଙ୍କୁ ତା'ର ଯେଉଁ ଉପର ଛାଲିଟା ଥାଏ, ଲେୟର୍ଟା ଥାଏ ଯେଉଁଟାକି କଭର୍ ଅପ୍ ହୋଇଥାଏ, ତାକୁ ଆପଣ କାଢ଼ିଦେବେ। ଦେନ୍ ସେଇଟା ଯେତେବେଳେ ଆପଣଙ୍କର ପୁରା ଏମିତି ପାଚିଗଲେ ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର ଏମିତି ହିଁ ଦେଖାଯାଏ, ଟାଉନ୍ରେ ଏସବୁ ନଥାଏ ଆଣ୍ଡ ଟାଉନ୍ ଲୋକ ବି ଏସବୁ ଏହାର ଟେଷ୍ଟକୁ ବିଲକୁଲ ଛୁଇଁବା ପାଇଁ ତାଙ୍କୁ ସମୟ ଲାଗେ। ତ କ'ଣ କରିବେ, ପ୍ରଥମେ ଆପଣ ତାଳର ଯେଉଁ ଅଛି ତା'ର ରେଡ୍ କଲର୍ ମେରୁନ୍ କଲର୍ ସେ ରେଡ୍ ମେରୁନ୍ କମ୍ବିନେସନ୍ ୱିଥ୍ କଲର୍, ତାକୁ ଆପଣ ତା'ର ଉପର ଲେୟର୍ଟା ତାକୁ ଆରାମସେ ଆପଣ ଏମିତି ରୁଟ୍ ବାଇ ରୁଟ୍ ତାକୁ ଆପଣ ଏମିତି କାଢ଼ି ନେଇ ଆସିବେ, ରୋ ବାଇ ରୋ ତାକୁ କାଢ଼ି ନେଇ ଆସିସାରିଲା ପରେ ଏମିତି ହିଁ ଯେତିକି ଆପଣଙ୍କୁ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ଦରକାର, ଏଇଟା ଆମେ 2-3 ତାଳ ନେଇଯାଇଥିଲୁ, ଗୋଟେରେ 2-3 ଏମିତି ଥାଏ। ତ ସବୁତିକ ତାଳକୁ ଆପଣ ଏମିତି ତା'ର କଭର୍ଟା ଛାଲି ଛଡ଼େଇ ନେଇଯିବେ। ତ ଛଡ଼େଇ ନେଇସାରିଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଏମିତି ଏମିତି ଏଇ ଟାଇପ୍ର ହିଁ ଆପଣଙ୍କୁ ବାହାର କରିଦେବା ଅଛି। ଦେନ୍ ଟିକିଏ ପାଣି ଜଷ୍ଟ ହାତରେ ଏମିତି ନେଇଯିବେ, ନେଇସାରିଲା ପରେ ଆପଣ ଏହାକୁ ଏମିତି ଭଲ ଭାବରେ ମିକ୍ସ କରିବେ, ତାକି ସେଇଟା ଭଲ ଭାବରେ ଆପଣଙ୍କର ବାହାରିବ, ଯେଉଁଟା ଆମର ଥାଏ ତା ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ ଆମକୁ ଏଇଟା। ତ ଆପଣ ଅଳ୍ପ ଟିକେ ଜଷ୍ଟ ପାଣି ଦେଇସାରିଲା ପରେ ହାତରେ ଆପଣ ତାକୁ ଯଦି ଏମିତି ପ୍ରେସ୍ କରିକି ଭଲ ଭାବରେ ତାକୁ ଯେମିତି ପେଷ୍ଟ ବନେଇବା ପାଇଁ, ଯେମିତି ଜଲ୍ଦି ତା'ର ବାହାରିବ ସେ ଯେଉଁ ଆମର ତାଳର ରସଟା ଯେମିତି ବାହାରିବ, ତ ତାକୁ ଆପଣଙ୍କୁ ବାହାର କରିବାର ଅଛି। ତ ଏମିତି ହିଁ ଆପଣ ତା'ର ପୁରା ପ୍ରୋସେସ୍ରେ ଏମିତି ହିଁ କରିବେ। ଗାଁ ଲୋକେ ତ ବହୁତ କମ୍ ବହୁତ ଜାଣିଥାନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଟାଉନ୍ରେ ଏସବୁ ବିଲକୁଲ ଜାଣିନଥାନ୍ତି। ତ ସେଇମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଯେଉଁମାନେ ଟିକିଏ ଟିକିଏ ଆଇଡ଼ିଆ ସହିତ ଜାଣିନାହାନ୍ତି ଆଣ୍ଡ ଟିକିଏ ଟିକିଏ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ତ ତାଳକୁ ଆପଣ ଏମିତି ହିଁ କରିଦେବେ ପରଫେକ୍ଟଲି। ଏଇଟା ଏମିତି ହିଁ ବାସ୍ ଏମିତି କରିଦେଲେ ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର ଜଲ୍ଦି ବାହାରିଯିବ। ଏଇଟା ୟାର ବାହାର କରିବାର ପ୍ରୋସେସ୍ ବି ଗୋଟେ ଦୁଇଟା ଅଛି, ସେଇଟା ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଇଦେବି। ତ ଏଇସବୁକୁ ତାଳକୁ ଆମେ ପ୍ରଥମେ ଏମିତି କରିନେବା। ଏମିତି ଆମେ ରଖିସାରିଲା ପରେ ତାକୁ ଦେନ୍ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ଗୋଟେ ପିସ୍ ନେଇ ଆସିବା। ନେଇ ଆସିସାରିଲା ପରେ ଏମିତି ଗୋଟେ ଆପଣ ଯେଉଁଟାରେ ମସଲା ତାକୁ ବନାନ୍ତି, ମସଲାକୁ ପେଷ୍ଟ କରନ୍ତି, ସେଇ ସେମିତି ଗୋଟେ ନେଇ ଆସିବେ। ଏମିତିରେ ବି ଆପଣ ବାହାର କରିବେ, ଏମିତିରେ ବାହାର କଲେ କ'ଣ ନା ଆପଣଙ୍କର ଜଲ୍ଦି ହୁଏ ପେଷ୍ଟ, ଯେଉଁ ଆମର ଥାଏ ପେଷ୍ଟଟା ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ବାହାରେ। ଆଣ୍ଡ ଦାଟ ବି ଆପଣ ଆଉ ଗୋଟେ ବି ପ୍ରୋସେସ୍ ଅଛି ଯେଉଁଟାରେ ବି ଆପଣ ବାହାର କରିପାରିବେ, ଯେଉଁ ଟିଫିନ୍ ଥାଏ ଟିଫିନ୍ର ଲାଷ୍ଟ ଟିଫିନ୍ର ଯେଉଁ ଆମର ଧାର ଥାଏ ସେ ଟିଫିନ୍ର ଲାଷ୍ଟରେ ଆପଣ ଏମିତି ଧରିକି ବି ମଧ୍ୟ ବାହାର କରିପାରିବେ। ତ ସେଇ ଆଇଡ଼ିଆରେ ବି ବାହାର କରିପାରିବେ, ସେଇଟାରେ ଟିକିଏ ଲେଟ୍ ହୁଏ, କିନ୍ତୁ ଆପଣ ଯଦି ଏମିତି କରିବେ ତ ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ହୁଏ। ଏପଟୁ ଦେଖିପାରୁଥିବେ କେମିତି ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର ବାହାରୁଛି, ତଳେ ଯେମିତି ୟାକୁ ମସଲାରେ ଯେମିତି ପେଷ୍ଟ କରନ୍ତି ସେମିତି ଆପଣ ବିଲକୁଲ ସେଇ ପ୍ରୋସେସ୍ରେ ହିଁ କରିବେ, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କର ଜଲ୍ଦି ହେବ ଆଣ୍ଡ ଦାଟ ବି ବହୁତ ଇଜି ହେବ। ତ ସବୁତିକକୁ ଆପଣ ଏମିତି ହିଁ ଏଇ ପ୍ରୋସେସ୍ରେ କରିନେବେ। ତ ୟାର କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ବି କିଛି ଅଛି, ଯେମିତି ଗୋଟେ ତା'ର ଯେଉଁ ପେଷ୍ଟ ଅଛି ପେଷ୍ଟ ଦେଖିକି ଆପଣ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି କରିବେ, କମ୍ ବହୁତ ଅଧିକ ସେମିତି ହୋଇଯାଏ, ବେଳେବେଳେ ଟିକିଏ ଟିକିଏ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହୁଏ। ତ ତା'ର ଯଦି ପେଷ୍ଟ ଆପଣଙ୍କର ରହୁଛି 1 ବାଉଲ୍ ରହୁଛି, ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଚାଉଳ ବି 2 ବାଉଲ୍ ଦେବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ସେଇ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ଅନୁଯାୟୀ ଇଏ ଆପଣ 2:1 ଦେଇକି ଆପଣ ଏହାକୁ କରିପାରିବେ। ତ ଦେନ୍ ଆପଣ ଏହାକୁ ଏମିତି ପେଷ୍ଟ ବନେଇ ନେବେ ସବୁତିକକୁ ଏଇ ପ୍ରୋସେସ୍ରେ ହିଁ। ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପେଷ୍ଟ ବାହାର କରୁଥିବେ, ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର ପୁରା ପେଷ୍ଟ ବାହାରିଗଲେ ନା ଆପଣଙ୍କର ଏଇଟା ଶୁଖା ଶୁଖା ଲାଗିବ। ତ ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଥିବ ଆପଣଙ୍କର ଏଇଟା ଲାଗିକି ଥିବ ପେଷ୍ଟଟା, ତ ଆପଣ ପୁରା ଏହାକୁ ନିଟ୍ ଆଣ୍ଡ କ୍ଲିନ୍ ଭଲ ଭାବରେ କରିଦେବେ। ଏଇଟା ଆମର ଗୋଟେ ହେଇଗଲା।
तो गोटे रे केते पेस्ट बाहर छि गोटे दुटा रे सेमिटी हि आपण सब टिका को बाहर कर लेब आउ याकु पेस्ट बनि सारिला परे पुनी याकु मध्य याकु गरम करा जाय ताकि सिझा जाय याकु त न सिझेले यार टेस्ट टिके अलगा प्रकार लागे जेमदी सिझे देले तार सिझे के ही यार प्रोसेस हो जाय याकु टिके समय पर्यंत 15 मिनिट्स टू 20 मिनिट्स याकु सिझे की करंती त याकु जितबेले आपण पूरा पेस्ट बनि नेबे पेस्ट बनि सारिला परे आपण याकु सिझे नेबे प्रथमे आउ सिझेबा टाइम रे मु आपनको पूरा प्रोसेस देखे देबी एबे आपन देखि नियंतु एको केमिति आमे पेस्ट बाहर करू छी एमिति ही आपनको भी पेस्ट बाहर करिवार अछो ए लास्ट सबुतिक सरी गला सरी सरीला परे एटिक ही प्लेट रे मम्मी रखि दिचंदी एतेक पूरा कवर अप हे गला पूरा कंप्लीट फुल प्लेट हे गला सो एटिक को आमे नेके आमे बनेबार प्लान करी छे प्लान करी छु तो याकु एबे कोन करिबा केते सुंदर एंड केते प्लेन अच्छी ये देखी पार बहुत सुंदर केते प्लेन अच्छी एंड केते परफेक्टली एटा तार जो जूसटा आम बाहर करीजे एमती ही आपन को बाहर करार अच्छी आउ जदि किसी एमती टाइप रखिपार टाइप रि एम कि बाहर देन आपन कौन करेंगे हाथ में मध्य काढ़ी पारे पूरा इजिली बाहरी जी गरम करवा टाइम भी आपर बाहर करें तो ये एमती कि ना पूरा प्लेन अच्छी तो आमको बाहर करने पड़ूनी ओके तो या गरम करने नवा हो गला फाइनाली आम सब कम्प्लीट हो गला सरी गला तो या गरम करने नहीं आम सब सरी गला सरी सारापर प्लेट पूरा फुल कवर अप हो जामी ही आपन को पूरा एक प्लेन देखिपार जमा भी मतलब जहाँ भी कि बाहर बाहर कर टाइप रखु यहाँ गोटे आमर ये रही जा ये टाइप रि से किसी थी देन आप हाथ में एमती काढ़ी नहीं पारे कि आम गरम करवा से टाइम आपको काढ़ी नहीं पारे देखिपार पूरा सरीगला सबुतक एमती ही आपन को बाहर करार अच्छे तो प्लेट पूरा फुल हो जाए कवर अप हो जाए पड़ बोली लगुच कि जमा पड़बनी ओके डोंट वरी तो एमती ही आपको आम गरम करने नहीं गरम करने पड़ो गरम करें ही यार टेस्ट आसब एंड जो तार जो बास्नाटा थाए से बास्नाटा टी पल एंड गरम करवा जरूरी पिठा बनवा मीनस या गरम करती यार प्रोसेस ही सेमती तो या गरम करवा दैट भी 15 मिनिट्स पर्यंत गरम करेंगे थंडा हो सारापर कौन करवा देखिए आप निश्चय पात्र गोटे बड़ बाउल ले काढ़ी नहीं आसे निया सरलापर गरम भी हो गला निया जली देले देन निया जली सरलापर आपण गरम विदाउट पानी किछि भी आपण देबेनी बस एमिटी ही आपण को पूरा कंप्लीटली मतलब किछि भी नुह एमिटी दे सरलापर ही एठीरे जो सब अच्छी ना एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पानी गुड़ा जो अच्छी एक्स्ट्रा वाटर गुड़ा सी अब्जर्व कर तो आपण को एमती ही केवल किसी न देखे ही आप गरम करार अच्छी एंड मझे मझे आपके चलई दे दैट भी लग का लगिज तो से मझे मझे टिके टिके चलई नए 2 मिनिट्स 3 मिनिट्स ब्रेक कर तो या गरम हाँप 15 मिनिट्स पर्यंत आपको गरम करेंगे आ मझे मझे टी एम चल ताकि परफेक्टली आपणर यहाँ हो आउ या पूरा हेवी मतलब हेवी फ्लो रे करें टिके लो फ्लेम रे कर ले इटा आपण बेटर रहे भल रहे ये प्रोसेस रे ही आपण एको एमिटी करिनेबे एमिटी ही लोटेबे मतलब एमिटी आपण एमिटी ही एको राउंड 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 अपोजिट दैट बी राउंड एमिटी करिनेबे ताकि एटा परफेक्टली सबुठी भल भाव सिझिबो एंड टेस्ट मध्ये बहुत ही भल आसे तो एमती ही आपन को 2 टू 3 मिनिट्स ब्रेक करमती हम करदे कर सारापर आपन को या थंडा करें पड़ो तो आम ए प्रथम या 15 मिनिट्स एमती ही गरम करवा देखिपार यार रिएक्शन केमी टे 2 टू 3 मिनिट्स पर आम विदाउट विदाउट व्टर किसी भी देने बट ये केमी फुटा लगी एमती आप फुटिज फुटिले ही आप टेस्ट आसे तो आपण या मझे मझे एमती ब्रेक करूबे तले न लगार संभावना से आपण या एमती करेंगे ये फुटिज 15 मिनिट्स अधिक नुह 15 मिनिट्स ये पूरा परफेक्टली हो जाए कोई और कोई नहीं इसके चालू
तार साउंड केमती आसुच्छे शुणी पारुथिबे टिके सिझी गले यार क्वांटिटी कम हो जाए ओके बहुत कम नुह कि तार टिके जितेबेले वाटर टा अब्जर्व करिनिए तो तार क्वांटिटी कम ही हम ना तो टिके कम हो जाए आउ मिठा मध्य पळे आसे पूरा 15 मिनिट्स पर तार क्वांटिटी केते कम हो जाएगी एंड पूरा बहलिया भी टिके हो जाएगी गाढ़ा हो जाएगी तो या कम्प्लीटली हो गला या कौन करवा एमती ही गोटे जगह रखीद थंडा हाँ पाई रखीद गरम गरम बिलकुल भी करें हाथ में लग जा एंड हाथ फोटका भी हो जाए तो आपड़ या कौन करेंगे थंडा हाँ पाई 15-20 मिनिट्स पूरा रखीदे दैट भी परफेक्टली भल भाव में थंडा हो तो या कौन करवा थंडा हाँ पाई टी समय रखीद बाहर करदे ओके बन पूरा कम्प्लीटली गरम कर सारे थंडा रखीदी से भितर आम कौन करवा चाउल एटा चाउल को मम्मी धोई देते अरुआ चाउल अच्छी तो यहाँ घर अरुआ चाउल जोटा कि घर अरुआ चाउल कहते से कले पिठा बहुत टेस्ट आसे टे यूनिक टेस्ट आसे तो डायरेक्टली यहाँ को आम कौन कर धोईदेलु धोईकि जस्ट सुख ताकि पेस्ट बनवाई जल्दी हे एंड पानी पानी भी हेनी जो पेस्ट बनवे से क्वांटिटी बहुत ही भल रहे आम कौन कर पेस्ट बनवाई नहीं जावा पूरा फाइन पेस्ट आपण या बनईदे मुझे भी नापाई जाऊँ पेस्ट बनवाई तो पेस्ट बनी सारापर आम कौन करवा केमी कौ प्रोसेस को वे करा को कह बहुत ही बढ़िया तालपिठा यहाँ स्पेशली विलेज रे खाती एंड तार टेस्ट बहुत ही सुंदर आसे पूरा यूनिक टेस्ट आसे जमी बिरी पिठार अलग टेस्ट सबू पिठार कि ना कि टेस्ट थाए सेमती यहाँ हूँ आम तालपिठा तालपिठार स्माइल के तार जो टेस्ट आसे तार बहुत ही सुंदर तार तालपिठार जो टेस्ट एंड समथिंग डिफरेंट लगे बहुत ही बढ़िया लगे तार बास्ना बहुत भल आसे सो या आम ए पेस्ट बनवाप नहीं जावा ओके चाउल बहुत सुंदर पूरा सुखी जाए अलरेडी कम्प्लीटली तो या पेस्ट बनवापला नहीं जावा थंडा हो गला थंडा हो सर पर पूरा काढ़ी नहीं आसल गोटे जगह को काढ़ी नहीं आसचु काढ़ी नहीं सारापर आम जरा नेक्स्ट प्रोसेस आरंभ करदे नेक्स्ट है देख चाउल मुझे कहती पेस्ट बनवाप देन पेस्ट पूरा आम बन नहींचे एंड से पेस्ट को कौन कर मिक्स करार अच्छे ओके तो पेस्ट को मिक्स कर नवा क्वांटिटी आप देखनी कितने के कौन तो मुझे कही आप 2:1 तो से क्वांटिटी ही आप करेंगे निश्चय तो पूरा सबूटिक को ही आम देदेलु दे सारापर या कौन करार अच्छे आपन को या पेस्ट बन नबार अच्छे जदि आपर पानी दरकार होन आप जस्ट टिके अल्प अल्प करके पानी देते कहीं जब आप आटे टाइम बहुत सारा पानी देदेवे देन से तो आपर वन टाइप अफ वेस्ट होटा कि आप प्लानिंग करेंगे से पारे सो आप कौन करेंगे अलवेज अल्प अल्प टिके समसम समसम व्टर आप करेंगे तो आम ये पानी बिल्कुल भी देनु इतनी फाइन पेस्ट ना आप पेस्ट या बरा भी करेंगे इडली भी करेंगे देन चकुली जब आप चाहूँ कि आप चकुली पिठा खायापी ताल चकुली देन आपन को आपड़ देवाई पड़ो एंड आप नहीं कि आप सजा चाहिए कि आप आटे टाइम तीन टा जाक आइटम खायापी चाहते बरा इडली एंड चकुली पिठा तो देन आप डिफाइड डिफाइड करके सो ही गला आमर एवं एक पेस्ट बनने आम चकुली जीत बनवर प्लानिंग अच्छे चकुली फाइनाली टी बहुत ही बढ़िया टेस्ट लगे कहीं ऊपर उपर टे ऑयली लगे थे एंड फ्राई होता है एंड तो टेस्ट लगे तो से आगे पानी नहीं जाऊँ जैक आम चकुली बनई चकुली बनवाप प्रिपरेशन करू तो आपन को एमती ही अल्प अल्प करके पानी आपन को देवार अच्छे ओके तो इतनी आप क्वांटिटी इतनी ही आप रखिए देन आम टेस्ट अनुजाई आज पर क्वांटिटी टेस्ट तो आप कौन करेंगे अल्प टिके जस्ट पानी देखिए सबूत मिसई ने ताकि सल्ट आंड आम ये मिक्सिंग हो तो आप मिसई ने भल भाव मिसई ने देन आप चकुली प्रिपरेशन हो गला देन आप स्टार्ट करें चकुली
देखिपी एटिके क्वांटिटी ही आपको करार अच्छे एटिक करेंगे बहुत अधिक पा दे आपर जो तावर आपत बनइबे से लगर संभावना अच्छे आउ हाँ जो आपके मीठा पसंद ये एमती भी मीठा था जो आपको बहुत अधिक क्या मीठा भल लगे तो तापाई आप कौन करेंगे अल्प जस्ट टी चीनी आड करें ओके तो बास हो गला ये आमर एवं आम प्रिपरेशन करवा पिठा बनवाई एक पिठा बनवाई ना टिके आम जस्ट टिके परे करूँ टिके या रेस्ट कर 5 to 10 minutes ताकि भल भाव भितर से मिक्स हो जाओ तो 10 minutes या रेस्ट करके प्लानिंग एवं आफ्टरनून अच्छे तो आफ्टरनून जेहेतु या भाव प्रिपरेशन करेलु या खावापी इवनिंग बेटर रोज तो से रेस्ट करने रखी दौ ताकि भल भाव से भितर बनी जाइए तार आक इवनिंग बनबार क्वांटिटी जेहेतु प्लानिंग अच्छी तो या जस्ट इवनिंग आसला बेले बनइबू तो मुझको देखेदेवि या बर्तमान टी रेस्ट करने आपको जब जल्दी जल्दी बनबार अच्छे तो आप 5 to 10 minutes रेस्ट करे देन आप बन पारे ओके देन एवं इवनिंग हो गला इवनिंग एवं स्टार्ट करदे पिठा बनईद तो ए प्रथम स्टार्ट करवा तो स्टार्ट करवा पूर्व आपड़ कौन करेंगे एमती तावा नहीं जी तावा नहीं सारापर आपको अएल देदेबार अच्छे जोटा कि अएल देदे बहुत सारा अएल देदेवे आप आट ए टाइम जब दरकार पड़ा तो देन आपर तो देदेले अएल दे सारापर से गरम हो गल एंड स्प्रेड करदे देन किसी क्वांटिटी नहीं जी आप क्वांटिटी नहीं सारापर मुझे नहीं जा गोटे बावल नहीं जाइए देन नहीं सारापर आपण या जमी राउंड करती से तार शेप देदेवे पिठार या आप पतला भी करेंगे मोटा भी करेंगे किंतु अधिक पतला करदे ना दैट कि आप जो तार साइज चेंज करेंगे से आपको प्रोब्लेम हो सो आप बहुत सारा एमती राउंड करें जमी बहुत सारा स्प्रेड एटिक्रे ही आप करदे आपन को सहज हम तो ये आम कौन करवा स्प्रेड करदे स्प्रेड कर सारापर कि ढाकन आपदेवे जोटा कि भितर सीझापी सहज हम एंड टेस्ट मैं भल आस तो ये सीझापी आम ढाकन देदे आ लो फ्लेम करेंगे मन रखु लो फ्लेम ही करती लो फ्लेम ही करेंगे जदि हाई फ्लेम करेंगे तो तले लगार संभावना अच्छी तो आपज आप लो फ्लेम ही करें पर्यटन आपको भितर सीझापी देवे लो फ्लेम देन आप काढ़ चेक करके ना ओके आम चेक कर गोटेपट सैज आमर हो देखा सैड रू सू तलटा सीझी जा रहा देन साइड रे आपण टिके टिके तेल दे देबे सेतिपई कहूतली आपण को आटे टाइम आपण तेल दियंतुनी ताकि आम को जिते बेले आमे तार साइड चेंज करिबा आमो को इजी हो जइबे देखुने जेमिति आमर एते इजी हो गला एबे तार साइड चेंज करै पई बहुत ही सहज हो गला एबे आमे तार साइड चेंज करै देबा आराम से करिबे ए देखंतु तळे लागिनि भी बहुत बढ़िया पर परफेक्टली हो जाइछि देन आपण एई प्रोसेस रे ही सबुतिक पिठा आपण एमिति बनै लेबे पुणी थे तेल देदेले ताकि तार जिते बड़े आम साइड चेंज करें सेपटे तेल बहुत कम थी तो तेल भी सेपटे क्वांटिटी सेम हो गला देन या फ्राई होके तो ये स्टाइल आप सबुतिक पिठा को एमती ही बनकर आपड़ या खाई पार्टी